me bleeding till I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे वेज स्टीम्ड मोमोज़। तो आइए देख लेते हैं इसे बनाने की विधि। हम ले लेंगे 1 कप मैदा और इसमें डालेंगे 1 चम्मच तेल। अब हम इसमें डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार नमक। और अब हमें इन तीनों चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमें इसे एकदम अच्छे से मिक्स करना है। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। हमें पानी कम डालना है और हमें इस आटे को एकदम अच्छे से गूँथ लेना है। हमारा आटा ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा कड़क भी नहीं होना चाहिए, इसलिए पानी थोड़ा थोड़ा करके डालना है। और ये हमारा आटा रेडी हो चुका है। अब हम इसमें 1 चम्मच तेल डालेंगे और इसे और 2 से 4 मिनट के लिए अच्छे से गूँध लेंगे। और अब हम इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट करने रख देंगे ताकि हमारा आटा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब हम एक कढ़ाई में 1 चम्मच तेल को गर्म कर लेंगे और इसमें डालेंगे 3 से 4 बारीक कटी हुई हरी मिर्च और 1 इंच बारीक कटा हुआ अदरक। और हमें इसे मीडियम फ्लेम पे 1 मिनट तक सौटे करना है। अब हम डालेंगे एक बड़ा बारीक कटा हुआ प्याज और हम इसे एकदम अच्छे से मिर्च और अदरक के साथ मिक्स कर लेंगे। हमें इस प्याज को ज़्यादा नहीं 100% कुक नहीं करना है, हमें इसे कच्चा पका रखना है। इसलिए हम इसे 3 से 4 मिनट मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। यह हमारे 3 से 4 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें एक छोटी गाजर और एक छोटी पत्ता गोभी ग्रेट करके डाल लेंगे और हम इन सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इस समय हम गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। और आप चाहे तो इन सारी चीज़ों को बारीक काट कर भी डाल सकते हैं, पर मैं प्रेफर करूँगा कि आप इसे ग्रेट करके डालिए। और अब हम इसे 3 से 4 मिनट मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपको इसमें अभी नमक नहीं ऐड करना है। अगर आपने अभी नमक ऐड कर दिया तो पत्ता गोभी अपना पानी छोड़ना शुरू हो जाएगा, जिससे हमारी स्टफिंग बिगड़ सकती है। और ये हमारे 3 से 4 मिनट हो चुके हैं। हमारी मोमोज़ की स्टफिंग रेडी है। इसे हम ठंडा होने रख देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे नमक और काले मिर्च का पाउडर। और अब हम इन सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरे नए वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। अब हम आटे की छोटी लोई ले लेंगे और इसे हम पूरी के साइज़ में बेल लेंगे। हमें इसे ज़्यादा बड़ा नहीं बेलना है। और अब हम इसमें हमारी स्टफिंग फिल कर लेंगे। हमें इसे ज़्यादा फिल नहीं करना है, सिर्फ 1 से 1.5 चम्मच ही डालना है। और अब हम इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। इसे फोल्ड करते वक्त हमें पानी या ऑयल कुछ भी नहीं लगाना है, इसे डायरेक्टली ऐसे फोल्ड करना है। और ये हमारा मोमो अब स्टीम होने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब हम एक पतीले में 2 से 3 ग्लास पानी को बॉईल कर लेंगे। हमें पहले पानी को एकदम अच्छे से बॉईल होने देना है। तब तक हम एक छन्नी में थोड़ा तेल लगा लेंगे ताकि हमारे मोमोज़ इस पे चिपके नहीं। और हमारा पानी अब बॉईल हो चुका है। इसके ऊपर हम छन्नी को रख देंगे और इसके ऊपर हम मोमोज़ रख देंगे। मोमोज़ को हमें थोड़े गैप्स में रखना है क्योंकि स्टीम होने के बाद ये थोड़े बड़े हो जाएंगे। और अब हमें इसे 10 से 12 मिनट तक एकदम हाई फ्लेम पर पकाना है, स्टीम होने देना है। और ये 10-12 मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हो हमारे स्टीम्ड मोमोज़ खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। ये बहुत ही इजी और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और गाइज़, अगर आप चाहते हैं मैं मोमोज़ की चटनी पर भी एक वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट सेशन में ज़रूर बताइए। और अगर आपको ये मोमोज़ की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए।